BMS नेमेसिस बाइक। ये बाइक दुनिया के सबसे महंगे और सबसे अनोखे बाइक्स में से एक है क्योंकि इसे 24 कैरेट के सोने से बनाया गया है। इसके एक्स्ट्रा फीचर्स की बात करें तो इसके पीछे के टायर 360 मिलीमीटर का है। इस बाइक में ऑटोमेटिक क्लच सिस्टम भी दिया गया है। इस बाइक की अगर कीमत की बात करें तो ये $300 मिलियन का है। इस बाइक को उन लोगों को जरूर खरीदना चाहिए जिन्हें अपने पैसों का दिखावा करने का शौक है। दोस्तों, आपके पास अभी कौन सी बाइक है मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। और वीडियो आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही और भी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।